वालेकुम व्यूअर, आप लोग कैसे? उम्मीद करते हो आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज मैं अपने बजरियों के लिए कुछ दाना ले आया हूँ और इससे उसके लिए खुराक निकालता हूँ। ये बाजरा है, ये कंगनी है, इसको कंगनी बोलता है। और ये यूरियान के गोले है, मैं इसमें डालूँ। और एक यूरियान के जो कैप्सूल है ये 200 मिलीग्राम है। ठीक है भाई, देखिए 200 मिलीग्राम यूरियान, 200 मिलीग्राम, ये 4 गोलियाँ मैं इसमें डाल देता हूँ। ठीक है, ये 200 मिलीग्राम, ये देखिए 200 मिलीग्राम मैं इसमें ये 4 गोलियाँ डाल देता हूँ। ठीक है भाई साहब, ये एक अंडा भी उसमें डाल देना चाहिए। ठीक है, एक अंडा इसमें ऐड करता हूँ। और ये जो सीड है ये कंगनी उसको कहता है, इसमें ये ऐड करना है। और बाकी जो ये बाजरा है इसको भी ऐड करना है। 1 किलो बाजरा लेना है, 1 किलो ये कंगनी लेना है। और इसमें 4 यूरियान के कैप्सूल इसको ऐड करना है। मैंने इससे निकाल दिए है, ये 3 मेरे हाथ में है, ये इस्तेमाल कर दिए। और इसमें ये एक भी इस्तेमाल करना है। चलो शुरू करते हैं। इन दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स करना है, जैसे मैं ये मिक्स कर रहा हूँ। ठीक है, इन दोनों को अच्छे तरीके से मिक्स कर रहा। ठीक है, चलो मैं जल्दी मिक्स कर रहा हूँ, फिर वीडियो को शुरू करता हूँ। चले भाइयों, मैंने इसमें सब कुछ चीज़ें ऐड कर दिए, यूरियान गोले भी ऐड कर दिया, एग भी ऐड कर दिया। अब इसको मिक्स करते हैं। हमने इसी तरह करना है, फिर इसको इसी तरह उसके साथ हल कर लेना है। ठीक है, ये सब जब हो जाएगा तो ये इसमें मिक्स करना है। फिर कुछ देर के लिए या ये रखना है ताकि ये सूख जाए, तो फिर अपने परिंदों को खिलाना है। ठीक है, मैं इसको भी जल्दी मिक्स करता हूँ, फिर आप लोगों को दिखाता हूँ कि ये किस तरह मिक्स होता है। ठीक है, अच्छा भाइयों, मैंने ये सब कुछ मिक्स कर दिया, अब ये तैयार है। हमें इसको अभी कुछ वक्त के लिए दे किसी जगह पर रखें, इसी जगह पर रखें ताकि कोई इसको गिरा दें या कोई और परिंदे खाएं। इसको कमरे में रखते हैं और फिर इसको अपने परिंदों में देना चाहिए। उसकी फर्टिलिटी भी उससे ज़्यादा होगी और बच्चे भी देंगे और अंडे भी देगा। आप दोस्तों से अपील करता हूँ कि मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बाय बाय, अगली वीडियो के साथ हाजिर होंगे।